हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपसे एक काढ़े की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बहुत ही यूज़फुल है। देखिए ये उसके इंग्रेडिएंट्स हैं। ये अजवाइन है, 1 स्पून अजवाइन मैंने लिया था। अजवाइन। और ये देखिए, ये तेज पत्ता है। इसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। अभी इसको छोटे छोटे पीसेस इसके करेंगे। तो मैंने 2 पीस तेज पत्ता लिए थे और इनको छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। और फ्रेंड्स, ये तुलसी है, कुछ पीस पत्ते तुलसी के, और अदरक, ये अजवाइन। और हम 4 कप पानी लेंगे, लगभग 4 कप मैंने लिया है। ये अदरक को मैंने इसमें कूट लिया था। तो फ्रेंड्स, ये अजवाइन, तुलसी के पत्ते और तेज पत्ता, अदरक सब हमने डाल दिया है। अब इसको बॉईल करना है। ये मैंने 4 कप पानी के साथ इसको हम अच्छे से बॉईल करेंगे। ये बॉइल्ड होने रख दिया है। ये बहुत ही यूज़फुल है। मुझे कफ था, मैंने इसे यूज़ किया 2-3 दिन, तो मेरा कफ, ड्राई कफ बाहर आया। उसके बाद मुझे बहुत ही रिलीफ मिला। और विंटर आ रहा है तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। कफ और कोल्ड में बहुत ही यूज़फुल है। इसको करीब 10 to 15 मिनट अच्छे से बॉईल कर लीजिए और 2-3 दिन आप इसको यूज़ कर सकते हैं, तो उससे बहुत ही आराम मिलता है। अब ये बॉइल्ड हो गया है। इसको बॉईल करते हुए थोड़ा पानी लगभग आधा हो जाए तो मतलब ये अच्छे से बॉइल्ड हो गया है। बस फिर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसको आप डेली आधा आधा कप ऐसे यूज़ करिए। है ना बहुत आसान कफ और कोल्ड के लिए। ये लंग्स को डिटॉक्साइड कर देता है, तो काफ़ी रिलीफ मिलता है।
Now it's ready. तो फ्रेंड्स, जब भी आपको कफ और कोल्ड हो तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही सिंपल।